इधर है इंडिया, इधर है नेपाल, बीच में वजी भाई और मैं। कंपैरेटिवली आप जो बोल रहे सही है, दिस इज़ द लेस ट्रैवल्ड रोड, इसीलिए यहाँ तक कम से कम पत्थर लगाए हुए हैं, इधर है ही नहीं। मैं आपको अंदाज़ा देने के लिए थोड़ा सा ये दिखा दूँ, दिस इज़ द स्टार्ट of the road and we just seen how some cars have gone up. This is very still okay. We'll show you what is up next.